अभी तक क्या हो रहा था, हम सिर्फ साउंड को सुन सकते थे, उसे देख नहीं सकते थे। लेकिन इस आदमी ने हमें यह बताया कि साउंड को सिर्फ हम सुन नहीं सकते बल्कि उसे देख भी सकते हैं, और यह चीज़ उन्होंने प्रूव भी किया है। सबसे पहले उन्होंने एक मेटेलिक प्लेट पर कुछ नमक पार्टिकल्स डाल दिया और फिर उन्होंने एक वायलिन को लेकर उसे बजाया तो नमक के पार्टिकल्स मूव करने लगे और वो एक स्टार का शेप होने लगा, जो कि साउंड के फ्रीक्वेंसी के हिसाब से ही अपना शेप ले रहा था। और यही नहीं, जब उन्होंने एक इलेक्ट्रिक पियानो को बजाया तो नमक के पार्टिकल्स अपना शेप लगातार बदल रहे थे साउंड के फ्रीक्वेंसी के हिसाब से। सब्सक्राइब कर देना।